150 मीरा हेडलाइट बनकर। और इसमें मसला ये आया कि गाड़ी स्टार्ट करें तो आवाज़ आती है, तो वो साउंड आपको मैं सुना देता हूँ। क्या आवाज़ है। हम तो गाड़ी के अंदर आ गए और इस गाड़ी में बहुत तगड़ी नॉइज़ है, वो आपको सुनाने लगा। और इंजन में नहीं है वो, और आप सुन सकते हैं दरवाज़ा बंद है, ये सुनिएगा। और गुर्र करके आ रही है। और वो नॉइज़ जो है टरबाइन जो होता है ट्रांसमिशन का ऑटो, या तो उसका है या तो उसकी प्लेट का है। तो आज हम इसका ट्रांसमिशन डाउन कर रहे हैं, तो आपके साथ भी शेयर करते हैं किस चीज़ का फॉल्ट है। अगर आपको आवाज़ सुनाई दे रही है इसे देख लीजिए। और बाहर इंजन से कोई नॉइज़ नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, इस ट्रांसमिशन के अंदर की नॉइज़ है। तो देखते हैं इंशाल्लाह, ट्रांसमिशन खोलते हैं क्या क्या खुलेगा ये भी आपको चेक कराते हैं। देख सकते हैं इंजन स्टार्ट है, इंजन में कोई नॉइज़ नहीं है। और अगर हम रेस देते हैं तो ये ट्रांसमिशन के पास से आवाज़ आ रही है गुर गुर से। तो गियर खोलेंगे, इसकी गियर के लिए सबसे पहले हम बैटरी इसका तकरीबन ये सामान बम्पर वगैरह रेडिएटर वगैरह ये सब हटेगा, तो ये सब खोलते हैं। बम्पर खोल दिया इसका आगे से, और बैटरी प्लेट खोल दी है। अब रेडिएटर खोलने लगे, सारे पाइप खुलेंगे और इसकी ये नीचे वाली गार्डरी भी खुल जाएगी इन दो बोल्टों से। और इसमें जो फॉल्ट आया था आवाज़ का, वो फॉल्ट था ये टरबाइन का। आप ये देख सकते हैं ये किस कदर आउट घूम रहा है, कहीं से कहीं ऊपर, कहीं से नीचे। इसकी ये वाली लट्टू है, ये बिल्कुल टेढ़ी है। अगर आप देखें ये बिल्कुल आउट है। तो इसकी आउट होने की वजह यह है कि जब ये निकालते हैं ये अक्सर ये फंस जाती है और गियर का सारा वज़न इसके ऊपर आ जाता है और ये चीज़ आउट हो जाती है। और ये पहले भी किसी ने काबली डाला हुआ है, लेकिन ये आउट है, जिसकी वजह से गाड़ी के अंदर आवाज़ थी मेरा में। और ये सिर्फ इस टरबाइन की वजह से ये ट्रांसमिशन चेंज हो रहा है। ये देख लें टरबाइन बिल्कुल ओके। और इसको अगर यहाँ से देखें ऑयल गिर जाएगा, बिल्कुल सीधा है, ये बिल्कुल सीधा है और आउट भी नहीं है। इसमें एक और ख़राबी भी है कि देखें इसमें काफ़ी डैमेज है, चोट वोट भी लगे हुए और ख़राब भी है। और ये चीज़ आउट भी है, इसकी टेढ़ी है, देख सकते हैं इसका रुख थोड़ा सा इस तरफ है, आउट है। और इसकी वजह टोटल यही है कि इसके ऊपर ये फंस जाना, फिर इसके ऊपर वज़न आ जाता है तो ये ख़राब हो जाता है। तो ये किसी ने काबली डाली थी, अब ख़राब डाली थी, ये डालते हुए ख़राब हुई है XYZ। तो ये हम चेंज कर रहे थे, तो ये हमने काफ़ी ढूंढा शेरशाह में, शफीक मोड़ में, इधर उधर, तो ये कोई भी नहीं दे रहा था। कह रहा था हमारा गियर ख़राब हो जाएगा। गियर के अंदर मेन चीज़ यही है। अब जो इसका गियर आ रहा था 3 स्पीड का गियर था, तो गियर तो 3 स्पीड का सस्ता था, कुछ 22-23 हज़ार रुपये का था। तो गाड़ी वाले ने कहा कि मशवरा करके कि इसको 4 स्पीड ही कर देते हैं, कुछ पैसे ऊपर लग रहे हैं, तो 4 स्पीड का गियर ले आए, कुछ पैसे ऊपर मिला के। टरबाइन ही डालना है तो टरबाइन बहुत एक्सपेंसिव था, तो गियर लेकर आ गए। ये 4 स्पीड गियर है और इसमें कुछ ऐसे कोई ख़ास फ़र्क नहीं है, सब कुछ सेम है, लेकिन कुछ चंद गरारियाँ इसमें ज़्यादा होती हैं, वेट से आप पहचान लेंगे। और दूसरी बात, धोखा ना हो आपके साथ, तो ये नलकी लगी हुई है इसके अंदर, ये देख सकते हैं आप, ये ऑयल की नलकी है। तो अगर आप उसकी वॉल बॉडी देखेंगे तो उसमें ये नलकी नहीं होगी। और अगर 4 स्पीड की देखेंगे तो इसमें नलकी होगी। और ऊपर से अगर पहचाना जाए तो बिल्कुल भी आप नहीं पहचान सकते। हाँ, स्टिकर में कुछ है इसमें लिखा हुआ, तो वो आपको मैं दिखा दूँगा, पलटता हूँ तो क्या, तो स्टिकर से आपको पता लगेगा ये 4 है। लेकिन अक्सर बात स्टिकर मिट जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, तो उससे भी सही पता नहीं लगता। ओवरऑल टोटल डिट्टो है, ये हो गई, ड्यूट हो गई और कोरे हो गई। इन गियरों का यही है कि आप चंद चीज़ें अंदर की वॉल बॉडी से ही पकड़ सकते हैं कि उसके अंदर क्या फ़र्क है।
और बाकी वेट से पता लगेगा आपको 4 स्पीड है या 3 स्पीड है। तो हम इसमें 4 स्पीड डाल रहे हैं। शटर बंद करेंगे। इस गाड़ी में एक और चीज़ ये है कि हमें भी तभी पता लगा जब हमारे साथ मसला पेश आया। हमने इस गाड़ी में इनको कहा भाई को कि भाई हमें 4 स्पीड गियर चाहिए, क्योंकि हम टरबाइन बदल ही रहे हैं, गियर बदल ही रहे हैं, टरबाइन तो मिल नहीं रहा। तो चूँकि हमारा गियर भी बिल्कुल ओके 3 स्पीड का, हमारे लिए तो वो 22,000 रुपये का टरबाइन पड़ रहा है समझ लें, क्योंकि 22,000 रुपये का गियर है। और अगर हमने 4 स्पीड गियर लिए तो वो हमें 30,000 रुपये का पड़ा है। तो 8,000 रुपये ऊपर मिला के हमने कहा कि चलो उससे एफिशिएंसी और गाड़ी की जो ड्राइव है उसमें स्मूथ ड्राइव हो जाएगी, उसकी पिकअप में फ़र्क आ जाएगा। तो हमने कहा चलो 4 स्पीड ही डाल देते हैं इसमें। तो 8,000 रुपये के ऊपर इजाफी बढ़ाने के ऊपर हमें 4 स्पीड मिला, लेकिन हमने चूँकि इसमें गियर इंस्टॉल कर दिया, जब चलाई तो पता लगा वो भी 3 स्पीड निकली गाड़ी का जो गियर हमने डाला था। तो अब हमने इसको डायग्नोज़ करा कि क्या वजह है। दिखने में तो सारी चीज़ें सेम ही हैं, तो हम इसको पहचाने कैसे कि ये 4 स्पीड है या 3 स्पीड है। तो हमें इस नलकी से गाड़ी वाले ने भी काफ़ी सर्च करा, तो उससे पता लगा कि इसकी एक लाइन है, इसी से आप पकड़ सकते हैं कि ये 4 स्पीड है या 3 स्पीड है। क्योंकि ये लाइन जो है 4 स्पीड में आया है और 3 स्पीड में नहीं आया, क्योंकि हमें किक डाउन के लिए, किक बैक के लिए, ये केबिल के लिए ट्रांसमिशन का ये पैन है, ये खोलना पड़ता है। तो खोले बगैर आप लाजमी बात है, काबली जो घेर आते हैं उसकी जो किक बैक की तार है वो अक्सर ख़राब होती है, टूटी हुई होती है, काट कर निकाला होता है। आपको लाजमी खोलना पड़ेगा, अगर नहीं भी खोलना पड़ेगा क्योंकि चैम्बर इनके उठाक पटाक करते हैं, ऊपर से नीचे फेंकते हैं गेयरों को, तो ये चैम्बर इसका दब जाता है। चैम्बर को भी हमने डेंट निकाला है, इसका बाहर किया है, तो उसके लिए भी आपको इसका पैन खोलना पड़ता है। एक और चीज़, अंदर की कंडीशन भी पता लग जाती है, खोलना तो आपको फिर भी है, तो उसी से ही आपको पता लगेगा। ये मीरा है 2012-13 की किक बैक वाली वायर वाली, इसमें आप इसी चीज़ से पहचान सकेंगे कि ये 3 का है या 4 का है। तो लिहाजा आप भी गलती ना करें, ये चीज़ लाजमी चेक करके लगाएं और इंशाल्लाह अब इसको फ़िटिंग करेंगे हम। इसमें जो मसला था वो क्लियर हो जाएगा इंशाल्लाह। मीरा उसके गियर की फ़िटिंग जारी है, हमने दूसरा गियर इसमें इंस्टॉल कर दिया है और फिट कर रहे हैं। माशाल्लाह बहुत अच्छा गियर मिल गया हमें, और इसमें 3 स्पीड गियर था, हमने इसमें 4 स्पीड गियर लगा दिया है। और इससे ये है कि गाड़ी भी हल्की चलेगी और फ्यूल एवरेज भी अच्छा हो जाएगा इस गाड़ी का। और बस यही थी इसमें जो मेन मसला आया था वो टरबाइन का आया था। टरबाइन इसमें आउट हो गया था, जिसकी वजह से टरबाइन कहीं पर भी नहीं मिल रहा था। अब टरबाइन मिल तो रहा था लेकिन गियर के साथ ही दे रहा था, कोई टरबाइन अलग से दे नहीं रहा था। अब अलग से जो टरबाइन मिल रहे थे वो यानी कि लोकल हो रहे थे, मतलब खुला हुआ इंजन का होता था, तो वो अक्सर ज़्यादातर टेढ़े ही मिल रहे थे। काफ़ी जगहों में ट्राई किया लेकिन मिला नहीं, तो हमने इसमें 4 स्पीड गियर लगाने का फ़ैसला ही किया और वो सही किया। उसकी वजह ये थी कि गियर काफ़ी उसका ख़राब भी हो गया था टरबाइन आउट होने की वजह से, और टरबाइन बहुत ज़्यादा आउट था। और टरबाइन को लिहाजा पूरा बिठाया करें, अंदर तक सही बैठ जाएगा ऑयल पंप तक, तो वो सही रहता है। और दूसरी ये है कि जब बिठाएं तो उसको एहतियात से अच्छी तरीके से बिठा लें, तो इंशाल्लाह मुश्किल पेश नहीं आती। और तकरीबन काम कंप्लीट हो रहा है, रेडिएटर वगैरह लगा रहे हैं, नीचे से सारी फिटिंग कर दी है। बाकी इसके आगे के जो ब्रैकेट्स वगैरह है सारे कुछ लगा के इंशाल्लाह इसको नीचे उतारेंगे। और ट्रांसमिशन ऑयल इंशाल्लाह नया डालेंगे, क्योंकि गियर हमने जब नया डाला है तो इंशाल्लाह ऑयल भी नया ही डले तो अच्छा रहेगा। मीरा अल्हम्दुलिल्लाह व्हील लगा दिए हैं इसके, देख सकते हैं सारी फिटिंग हो गई है। व्हील कैप लगा देंगे। सुबह टाई क्लिप लेके दुकानें सारी बंद हो गई है, शटर बंद करके काम कर रहे हैं और तकरीबन इसमें सारी फिटिंग हो गई है। ब्रेक पे लगा दिया अभी, गाड़ी की गियर शिफ्टिंग चेक कर रहे हैं। तो गाड़ी को पहले तो गाड़ी को ऑपरेटिंग टेम्परेचर पे आने देना है, फ़ैन एक दो बार बंद हो जाए
ऑन हो जाए, और उसके बाद 2-2 सेकंड के लिए जो है आपने गियर में डाल के इसको छोड़ देना है। तो हमने सारे प्रोसेस कर लिए, तो हम इसमें डी में डाल देंगे और अब शिफ्टिंग चेक करेंगे। तो आप मीटर की तरफ निगाह रखें। ये पहला गियर लग गया है, ये दूसरा, तीसरा, चौथा। माशाल्लाह चारों गियर इसने ले लिए फ़ौरन। मालिक मैंने नहीं देखा, मालिक मैंने नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर हो गई गाड़ी। अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी तैयार हो गई, हम चला रहे हैं, गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं। तो थोड़ा लंबा चलाया हमने और माशाल्लाह गाड़ी बेहतरीन चल रही है। और गाड़ी में कोई जो मसले, जिस मसले के लिए खोली थी गाड़ी, अल्हम्दुलिल्लाह वो मसला भी हल हो गया। जो नॉइज़ आ रही थी, इसके अंदर आवाज़ आ रही थी, वो अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर हो गया। जैसा कि आपने देखा उसके टरबाइन में फ़र्क था। और वालेकुम। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी गाड़ी बिल्कुल ठीक हो गई है। एक्चुअली गाड़ी 3 स्पीड थी और इसकी टरबाइन का इशू था, और एक जी गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हो गई है। इसमें नॉइज़ वो हम लोगों ने खोला था, लेकिन उसकी टरबाइन अवेलेबल नहीं थी। तो हमने मौके का एडवांटेज उठाते हुए, क्योंकि एक तो टरबाइन मिलना भी मुश्किल हो रही थी और फिर ये गाड़ी 3 स्पीड थी, तो काफ़ी सोच बूझ के बाद हमने मिलकर ये फ़ैसला किया कि हम इसको 4 स्पीड में कन्वर्ट करते हैं। और उसके बाद नासिर भाई ने काफ़ी मेहनत से एक इसका अच्छा गियर बॉक्स अरेंज किया है 4 स्पीड का, जो कि मीरा का अपना ओरिजिनल था, उसको इसमें स्वैप किया। और स्वैप करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह एक तो आरपीएम भी काफ़ी सेट हो गए हैं और गाड़ी काफ़ी स्मूथ ड्राइव कर रही है इन टर्म्स ऑफ 4 स्पीड गियर्स। अब इसकी फ्यूल एवरेज और उसके हवाले से जब मैं चलाऊँगा तो मुझे आइडिया होगा, लेकिन ओवरऑल काम बहुत अच्छा हो गया। शुक्रिया। काम से मुतमईन है मेरा। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, पहले इसमें एक फ़ॉल्ट आया था, उसमें काम किया था हमने हाँ, टेम्परेचर। पहले इसमें एक फ़ॉल्ट आया था जिसकी वजह से ही मैं नासिर भाई के पास आया था। एक्चुअली वो ये था कि ये गाड़ी टेम्परेचर से हीट हो रही थी और काफ़ी सारे मैकेनिक्स जो हैं इसके गैसकेट के ऊपर सस्पेक्ट कर रहे थे कि इसकी गैसकेट उड़ी हुई है, और सब के सब यही प्रमोट कर रहे थे कि आप इसकी असम्बली चेंज करें, जो कि कॉस्टली थी, यानी कि बड़ा ख़र्चा था। तो नासिर भाई के पास मैं आया तो उन्होंने कहा कि देखिए, बात की बात हम बाद में देखेंगे, जो सबसे पहले मेरी डायग्नोस्टिक है उसके हिसाब से आपका जो रेडिएटर है वो अप टू द मार्क नहीं है और मुझे वीक लग रहा है। तो अगर आप इसको पहले चेंज करा लें तो उसके बाद हम ओवर अच्छे तरीके से डायग्नोस्टिक कर सकते हैं, क्योंकि नासिर भाई ने कंप्यूटर पे भी लगा के इसको स्कैन किया था, तो रेडिएंट का टेम्परेचर जो है, जो कूलेंट का टेम्परेचर था वो हाई आ रहा था। फिर हमने रेडिएटर चेंज करा, अच्छा वाला इसमें रेडिएटर डाला, अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद गाड़ी का टेम्परेचर कंट्रोल में आ गया। एसी नहीं चल रहा था ड्यू टू टेम्परेचर, वो इशू भी रिजॉल्व हो गया। कंटिन्यूस एसी चल रहा है, हम नॉर्मली एसी के साथ ही ड्राइव कर रहे हैं इस वक्त। थैंक यू जी। अच्छा जी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो जो भी है आप तक बर वक्त पहुँच सके। थैंक यू।